इस वीडियो में जैसा कि अभी आपने देखा कि मैकेनिकल मीन्स एक्सकवेशन किया जा रहा था, वो आइसोलेटेड फुटिंग ऑफ साइज 5 फीट बाय 6 फीट के लिए था, जो कि 7 फीट डीप पर हॉट सॉइल थी और दूसरे पिट्स में रिक्वायर्ड डेप्थ के बाद पानी आ गया था, इसलिए उसे एक्सकवेशन को किया गया। इस साइट पर टोटल 16 कॉलम्स आ रहे थे। सभी के सभी को आइसोलेटेड फुटिंग दी गई क्योंकि वो ओवरलैप नहीं हो रही थी। यहाँ एक दिन में 8 कॉलम्स का एक्सकवेशन किया गया ताकि एक्सकवेटेड सॉइल ज़्यादा जमा ना हो जाए। इसी तरह मैं सिविल इंजीनियरिंग के वीडियोस बनाता रहूँगा ताकि आपको कंप्लीट नॉलेज मिले, लेकिन आपको सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करना होगा ताकि अगली बार जब लोग सर्च करें तो मेरा वीडियो टॉप पे आए और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे फ़ायदा उठाएं। धन्यवाद।